मां ने पूछा, बेटी ससुराल में तुझे कोई दुख तो नहीं? अब मैं कैसे कहूं मां को कि मेरे नसीब में सुख ही नहीं है? पापा ने पूछा, बेटी क्या तुझसे सब अच्छे से पेश आते हैं? अब मैं पापा से क्या कहूं कि कोई अपनापन और इंसानियत नहीं दिखाते? भाई बोला, कुछ ऐसा तो नहीं कि तुम हमसे कुछ छुपा रही हो? अब मैं अपने घर वालों से कैसे कहूं कि कुछ दर्द अकेले ही सह रही हूं? यह सत्य है, कुछ बेटियां तो इस भय से कुछ नहीं कहती, क्योंकि पापा की इज्जत का सवाल है।